तो हेलो गाइस जी, ये है पार्ट 3 ऑफ मेकिंग मिनी आरसी जॉन डियर ट्रैक्टर। तो देख सकते हैं आज की इस वीडियो में हम लोगों ने आरसी जॉन डियर के डिफरेंशियल पे काम किया है और ये डिफरेंशियल एकदम सही से वेल्ड हो गया है और दुकान पे हम लोगों ने वेल्ड भी करवा लिया था कल इसको। और नेक्स्ट पार्ट में हम लोग इसको इसके जगह पे फिक्स भी कर देंगे। तो आपको ये शॉर्ट कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट कीजिए। थैंक यू।